ਜਲੰਧਰ ਪੁੱਜੇ ਬੀਜੇਪੀ ਲੀਡਰ ਅਨੁਰਾਗ ਠਾਕੁਰ ਨੇ ਸਾਬਕਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਅਤੇ ਸੀਐਮ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਤੇ ਚੁੱਕੇ ਸਵਾਲ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦੇਣ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਚਿਰਾਗ ਸ਼ਰਮਾ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਵਿੰਡੋ ਪੰਜਾਬ ਟੀਵੀ ਇਸੇ ਘਟਿਆ ਮਾਨਸਿਕਤਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਔਰ ਕੀ ਹੋ कि जिन्होंने पहले तो अपने ही सेना के जवानों को सशक्त करने की बजाय हथियार देने की बजाय बुलेट प्रूफ जैकेट देने की बजाय लड़ाकू विमान देने की बजाय दस साल तक दलाली खाने का इंतजार किया दूसरी और मोदी जी की सरकार जिसने अगर डोकलाम में भी किसी ने अतिक्रमण करने का प्रयास भी किया तो हमारी सेना ने मुंह जवाब दिया है पुलवामा के बाद सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक करने का काम भी किया हमने देश के अंदर भी आतंकवादी हमले और नक्सलवाद को कुचलने का काम किया है ये वो लोग हैं कांग्रेस की और इनके सहयोगी दल जो पार्लियामेंट पे अटैक करने वाले अफजल गुरु को भी रात को ढाई बजे अदालत खुलवाकर उनकी फांसी की सजा माफ कराने के लिए प्रयास रखते हैं कांग्रेस के लोग वो हैं जो टुकड़े टुकड़े गैंग जो भारत का नामो निशान मिटा देना चाहती है उनको भी अपने राजनीतिक दल में शामिल करवाते हैं और पार्टी की टिकट देते हैं कांग्रेस ने जो देश का साथ अन्याय किया है वो देश कभी भूलेगा नहीं हजारों किलोमीटर जमीन एक्साइटिंग एरिया से लेकर लद्दाख के बाकी हिस्सों पे कांग्रेस के समय गए पाक अधिग्रहित कश्मीर कांग्रेस के समय पर कच्चा थी वो आइलैंड कांग्रेस ने दे दिया श्रीलंका को देश सवाल पूछता है कि कांग्रेस की कौन सी मजबूरी थी कि इन विदेशी ताकतों के आगे घुटने टेकने जरूरी था और आज भी कांग्रेस जो बात कहती है और कांग्रेस के सहयोगी दल कि परमाणु हथियारों को नष्ट कर दो इसका मतलब भारत और भारत की जन को कमजोर करना चाहते हैं उनका, उनका, उनका ये भी कहना है वो कह रहे हैं कि जब भी चुनाव आते हैं तो उनको जिताने के लिए एक संविधान तैयार किया जाता है और बीजेपी को पता है कि लोगों को और लोगों की को कैसे मरवाना है लाशों ये देखिए जिसने भी ये टिप्पणी की है मैं उनकी सोच और उनका दिवालियापन सोच का ये साफ नजर आता है जो कुछ महीने के लिए मुख्यमंत्री बने हो और उसमें भी करप्शन चार्जेस के चलते ऊपर से नीचे तक घिरे हो कांग्रेस के पास बचा था तो ऐसा ही कुछ बचा था मैं एक बात आपको स्पष्ट कर करू कुछ ऐसी ताकतें उस समय भी थी जो भारत का पहचान दुनिया भर में नहीं देखना चाहते जान भी लेना चाहते थे ये वो लोग हैं जो भय भ्रम फैलाते हैं वाह फैलाते हैं और उन्होंने तब भी कहा था कि भारत की वैक्सीन मत लगा आज लगभग दो साल होने को आए वैक्सीन आपके सामने सब कुछ है 220 करोड़ वैक्सीन लगी हम सब आपके सामने हैं देश के लोगों की जान बची है महामारी से भी बचाया भूखमारी से बचाया और वैज्ञानिकों ने और जो एक्सपर्ट्स है, हैं बहुत स्पष्ट कहा है कि 10 लाख से ज्यादा वैक्सीन में से भी मात्र छः सात पे ऊपर जाके मुश्किल से कहीं पर इस तरह की कोई है। तो आप कल्पना तो कीजिए क्या कह रहे हैं आप कोई भी लेते हैं, कुछ भी, कोई कोई भी स्पष्ट तौर पर वैज्ञानिकों ने भी कहा एक्सपर्ट्स ने भी कहा और देश के सामने सच्चाई को लाए लेकिन कुछ लोग हैं राजनीति कर रहे को करने की चन्नी ने कहा भाजपा का जो विरोध हो रहा है वो इसलिए हो रहा है कि

24 ਘੰਟੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਰਹਿੰਦੇ ਐਮਐਸਪੀ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖਰੀਦ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪੈਸੇ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਤੇ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੱਡੀਆਂ-ਵੱਡੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਖਰੀਦੇਗੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਖਰੀਦਾਂਗੇ ਤਾਂ 2 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਖਰੀਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ कांग्रेस ने साढ़े लाख करोड़ की खरीद की दुगने दिते खरीद भी दुगनी की मोदी सरकार है किसान बात की जाए तो आज चरणजीत चंदी ने यह भी कहा सुशील और शीतल अंग्राल कह रहे की ये पूरा शहर में जो माफिया चला रहे नशा का व्यापार चला रहे